पुतुल चला गया, 2 मार दिया वहाँ पर। और एक बंदा को 2-3 टीचर घायल थे, वो सब टीचर ही थे हाँ। और 2 एक बंदा 3 ऑन द एक अस्पताल मर गया, एक बंदे की रीढ़ की हड्डी टूट गई, वो कंपनी में काम करता था बंदा। उसकी वजह क्या रही ना, लोगों ने वहाँ वीडियो बनाई है, खाली वो बंदा जैसे एक्सीडेंट हो गया तो उसको वहाँ पर ही डाल दिया है और वीडियो बना रहे थे। हिंदुस्तान में यही दिक्कत है, कुछ हो जाए तो पहले तो वीडियो बनाते हैं, एम्बुलेंस को फोन करा है, अब मतलब एम्बुलेंस इंस्टेंट आई है के आधे जल्दी घंटे उसको में। इंस्टेंट किसी ने हेल्प नहीं करने के उठाया। लिए पहले तो मतलब वीडियो बनाएंगे। आधे घंटे तक हाँ वो ऐसे ही पड़े रहे, हाँ, ऐसे ही पड़ गए, जबकि वहाँ कारें भी थी, वहाँ और भी कोई नहीं। तुम्हारी वीडियो बन रही है।